From last few days I am craving for South Indian food because I love South Indian food। तो आज मैंने खाया यहाँ पे एक साउथ इंडियन थाली विच कॉस्ट में अराउंड 100 रुपीज़। और हम दो लोगों ने ये शेयर किया जिसमें थी आईवी गॉड की सब्ज़ी, आलू न्यूट्री की सब्ज़ी, लेमन राइस, दाल और साथ में आलू फ्राई और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है वाइट चटनी, बहुत अच्छा था। उसके बाद आके मैंने रूम सेट किया। मैंने आप लोगों को बोला था ना कि मैं एक रूम टूर दूंगी, वो तो वीडियो आएगा ही, बट यहाँ पे मैं थोड़ा सा अपना रूम दिखा रही हूँ। आज मैंने थोड़ा सा अपना रूम सेट किया है। भाई काफ़ी टाइम लग जाता है शिफ्टिंग के बाद रूम सेट करने में। सो दिस इज़ ऑल अबाउट माई रूम। कैसा लगा आपको मेरा रूम, प्लीज़ लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन। और उसके बाद हमें लग गई फिर से भूख, इतना सारा काम किया तो आज हमने डिसाइड किया कि आज हम बनाएंगे चिकन। तो ये भी आंध्रा स्टाइल हमने चिकन बनाया और चिकन के साथ में था चावल, तो वी हैड चिकन एंड राइस। और उसके बाद हम गए थे कॉर्नेटो आइसक्रीम खाने।